वेलकम बैक टू आभा लाइफस्टाइल और मैं हूँ आभा। कैसे हैं आप सब? और मैं बिल्कुल भी ठीक नहीं हूँ आजकल। मॉर्निंग के बाद में अभी जो टाइमिंग हो रही है वो ऑलमोस्ट 4 बज गए हैं। 4 बजे के आसपास का टाइमिंग है, मतलब 4 बजने में 3 मिनट कम है। यस, 4 बज गए हैं। एंड जो ये मेरा जो हाथ में बर्निंग हुआ था, इसकी वजह से मुझे इतना ज़्यादा झेलना पड़ा कि मैं आपको नहीं बता सकती हूँ। कल 1-2 दिन पहले ही मुझे क्या हुआ था, इसकी वजह से लास्ट में आसपास स्वेल कर गया था। तो जब मैं दिखाने गई थी इसे, तो ये वाला जो ट्यूब है, ये सबको पता होगा, बर्निंग हीट बर्नॉल करके कुछ आता है, तो ये मैंने लिया था और ये लगाया इसमें। तो ये इतना सीवियर इन्फेक्शन हो गया मुझे, इसके अंदर पूरा पता नहीं कैसा रेड हो गया, सॉइल कर गया था, तो बहुत ही अजीब सा हो गया था। इसकी वजह से मुझे फीवर हो गया और रात को दिखाने भी गई, मेडिसिन वगैरह लेके आई। आज तक कभी मुझे ऐसा नहीं हुआ है। ये सारी रिपोर्ट्स कल रात को हम कहाँ, यहाँ मैक्स केयर में मैं दिखाने गई। एंड मुझे बीपी भी लो आया और मेरी हालत भी थोड़ी सी डाउन थी। तो मैंने मोस्टली रेस्ट किया है। मॉर्निंग से सब कुछ अच्छा था, अच्छा शेड्यूल गया। दिन में जैसे ही मैंने शावर लिया, उसके बाद बहुत ही लो फील होने लगा। उसके बाद मैं पढ़ के सोई हूँ सीधे। देन अभी मैं थोड़ी देर पहले उठी हूँ और अभी मैं बनाने जा रही हूँ। और आज मेरे हस्बैंड भी नहीं है, अभी वो गए हुए हैं थोड़ा दूर, एक्चुअली नोएडा, दिल्ली और गुड़गांव, तीनों अलग अलग डायरेक्शन है। बेसिकली एक कोने से दूसरा कोना है। जिन्हें पता है, जो लोग यहाँ के हैं या जिन्हें मालूम है, मैं उन्हें नहीं, लेकिन जिनको नहीं बताया मैं उनके लिए बता रही हूँ कि जहाँ हम रहते हैं वहां से एक कोना, यानी नोएडा से गुड़गांव जाना एक कोने से दूसरा कोना होता है। तो उनको थोड़ा सा कुछ काम था आज, तो वो वहां गए हुए हैं। और मैंने इसलिए लंच भी आज, मतलब ब्रेकफास्ट लंच थोड़ा ऐसे ही हो गया। मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट तो मैंने हेल्दी लिया था उसकी वजह से, पर जो लंच है वो मैंने ऐसी कुछ भी खिचड़ी खाई थी। यस, खिचड़ी बनाई थी, खिचड़ी खाई थी। एंड अभी मुझे अगेन मेरे साथ है कि जब भी मुझे फीवर होता है तो मुझे पेट में अजीब सी जलन होती है। मुझे मन करता है कुछ अच्छा अच्छा सा खाने को मिल जाए, और टेस्ट बड पूरी तरह से खत्म हो जाते हैं। मतलब मुंह में कड़वा वाला ऐसा लगता है, पता नहीं, कड़वा मिर्च तो वो अलग हो गई, कड़वे वाली फीलिंग रहती है, तो वैसा भी हो रहा है। तो अभी मेरा मन है कुछ खाने वाने का। तो देखो, मैं एक तो चाय बनाने जा रही हूँ, थोड़ा सा कोल्ड वाला भी है। तो अभी मैं बनाऊंगी टी एंड अच्छे से अदरक डाल के अपने लिए चाय बनाने वाली हूँ। और साथ में उसके कुछ प्रिजर्वेटिव, एक पोहा आता है जो, वो मैं आज मॉर्निंग में ही सारा सब कुछ लेके आई हूँ, वो मैं बनाने वाली हूँ। तो ये मेरा इवनिंग का स्नैक्स हो जाएगा। तो चलो फटाफट से बना लेते हैं। देन मेरी फ्रिज भी काफी टाइम से मैं उसे ओपन, मतलब वो ऑन है नहीं, बंद पड़ी हुई है। तो क्योंकि
उसकी क्लीनिंग नहीं हुई थी तो अभी तक मैंने चालू नहीं किया है। और यहाँ वेदर थोड़ा सा ठंडा है तो फ्रिज की इतनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट है नहीं, बट अभी मैं जा रही हूँ आज अभी फ्रिज की भी क्लीनिंग करूंगी। अभी मुझे काफ़ी अच्छा फील हो रहा है, दिन में थोड़ा सा ज़्यादा हो गया था, अभी बहुत अच्छा लग रहा है, मॉर्निंग में भी इवन बहुत अच्छा लग रहा था। तो जा रही हूँ अभी मैं फ्रिज की क्लीनिंग करूंगी, देन अपना इवनिंग स्नैक्स बनाऊंगी। तो चलो फटाफट से कर लेते हैं ये भी काम खत्म। सो यहाँ पे मेरी फ्रिज आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा गंदी है। इसमें पूरे में आप देखो, इसमें फंगस जैसी लग गई है यहाँ पे। ये देखो आप इसका डोर, क्योंकि जब से ये मुझे वहाँ से कलेक्ट हुई है इसमें मैंने ऑन ही नहीं किया था फ्रिज को, क्लीनिंग का बिल्कुल टाइम नहीं मिला था। तो आज मैं करने वाली हूँ मेरे फ्रिज की क्लीनिंग। आप देख सकते हैं पूरी फ्रिज बहुत ही ज़्यादा गंदी हुई है। तो मैं क्या करने वाली हूँ, इन सारे ड्रॉर को जो भी है इन सबको निकाल के अलग से वॉश करूंगी, देन कॉलीन से पूरे फ्रिज को क्लीन करूंगी। उसके बाद आप देखिएगा बिल्कुल शाइनिंग करेगी। तो चलो फटाफट से कर। सो यहाँ पे हो चुकी है पूरी फ्रिज क्लीन। अभी आप देख सकते हो कि पहले कितनी ज़्यादा इसमें पूरी फंगस लग रही थी और अभी ये फुल्ली क्लीन हो चुकी है। इसके जो पार्ट्स हैं वो भी अलग से करके वॉश किए हैं, वो दिखाती हूँ एक मिनट में आपको। तो ये सारा सब इस तरह से धुल के इसको मैंने थोड़ा सा सनलाइट में रखा है जिससे अच्छे से ये सूख जाए, और फिर इसके बाद मैं फ्रिज में इसको लगाऊंगी। तो अभी आप देख सकते हो कितने अच्छे से पूरी क्लीन हो गई। और अब ये फ्रिज मैं ऑन करूँगी। अभी तक हमने फ्रिज का यूज़ ही नहीं किया था। सो अभी मैं किचन में आ गई हूँ और ये पोहे का पैकेट मैं मॉर्निंग में आज लेके आई थी तो मैं ये बनाने का सोच रही हूँ। अभी तक मैंने ऐसा बिल्कुल नहीं बनाया है, ये सब मैं प्रेजर्वेटिव नहीं लेके आती हूँ, लेकिन अभी थोड़ी सी कंडीशन भी ठीक नहीं है और भूख भी लग रही है तो ये मैं बनाती हूँ। इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं है, तो क्विकली मैं बनाने वाली हूँ ये, और फिर बताऊँगी आपको कैसा है ये। सो यहाँ पे ये जो पैक है इसके इंस्ट्रक्शन यहाँ पे लिखे हैं। एम्प्टी एंटायर पैक इनटू अ बॉल, ऐड 45 ml वाटर, हॉट बॉइलिंग वाटर एंड मिक्स वेल कवर्ड विथ आईलिड एंड रेस्ट फॉर 3 minutes एट मिक्सड वेल, एंजॉय। लेट्स सी मैं कैसा बनाती हूँ। मैंने एक बाउल लिया है एंड इसमें मैंने निकाल दिया है ये, तो इसकी क्वांटिटी इतनी है। यहाँ पे मैंने पानी बॉयल होने के लिए रख दिया है एंड दूसरी तरफ मैं बनाने वाली हूँ टी। इसमें मैं अंदाजे से पानी डालूंगी क्योंकि मुझे 45 ml का आइडिया तो नहीं है, तो मैंने इसे इतना डाला है जितना ये पूरा डिप कर गया। एंड इसको मैं एक कवर करके इस तरह से थोड़ी देर के लिए रख दूंगी। जब जुकाम होता है ना, या नाक में थोड़ी भी प्रॉब्लम हो या गले में प्रॉब्लम हो, मेरे साथ प्रॉब्लम है कि जब भी मुझे जुकाम होता है, जुकाम नहीं, मुझे यहाँ पे थोड़ा सा होता है ना, तो बीच में जो पॉल्यूशन था वो डिफरेंट था, बट अभी ये जो इन्फेक्शन वाला है इसमें गले में थोड़ी सी चुभन शुरू हो जाती है। एंड जो पोहा है वो कुछ इस तरह का बना है, बना तो अच्छा है लेकिन मुझे पानी का समझ में नहीं आया था, तो थोड़ा सा मैंने माइक्रोवेव में और गर्म किया है इसे। इसमें किशमिश भी है, ड्राई फ्रूट्स भी है, जो कि किशमिश तो मैं खाती नहीं। नॉट बैड, इमरजेंसी में आप खा सकते हो, अदरवाइज घर का बना तो बेस्ट होता है। बट अगर आप चाहें तो ये वाला ऐसा यूज कर सकते हैं। प्रिजर्वेटिव आज मैं मॉर्निंग में लेके आई थी उपमा डोज, उपमा का एक पैकेट और ये पोहे का एक पैकेट। तो ये मैं फर्स्ट टाइम लेके आई हूँ और मैंने फर्स्ट टाइम बनाया। इडली प्रिजर्वेटिव मैं लेके आई हूँ बट ये फर्स्ट टाइम ट्राई किया है। इतना भी बुरा नहीं है, इमरजेंसी में एक दो बार ले सकते हो आप। तो ये अच्छा है एंड मैं खा लेती हूँ क्विकली। सो यहाँ पे मेरा जो पोहा है वो मैंने फिनिश कर लिया है, चाय अभी बची हुई है तो ये ले रही हूँ और साथ में करती रहती हूँ थोड़ी सी बातें। कुछ कुछ चीजें हैं जैसे मेरे दिमाग में आती रहती हैं। अभी जैसे हाल तबीयत ठीक नहीं है थोड़ी सी और घर में भी कोई नहीं होता, तो ऐसे सिचुएशन में ऐसा लगता है कोई हो यार, तो उस टाइम पे घर की बहुत ज्यादा याद आती है। मोस्टली आप लोगों के साथ भी होता ही होगा ऐसा, मुझे कोई डिफरेंट अलग से कोई फीलिंग नहीं हो रही है। बट जब भी आप हेल्दी होते हो, घूमते फिरते हो और कुछ लाइफ फ्लोलेस जा रही होती है,
तो पता भी नहीं चलता। और जहाँ थोड़ा सा हेल्थ इशू हो गया या थोड़ी सी तबीयत खराब हो गई, तब तो मतलब अकेले रहने का बिल्कुल मन नहीं करता। ऐसा लगता है यार कोई आ जाता तो अच्छा होता, कोई होता इस टाइम पे। और मैं मेरे घर में मतलब मैं मेरी मम्मा को बताती हूँ, उनको जैसे मैंने बताया कि अच्छा ये तबीयत ठीक नहीं है, ये हो गया, अरे तो तुम तुरंत यहाँ आ जाओ। और पहले क्या था कि चेन्नई से मेरा घर थोड़ा सा दूर था, तो थोड़े सा वो हो जाता था, कौन आएगा, कैसे जाना है। बट अभी मैं दिल्ली में हूँ, और जो मेरा घर है बेसिकली, आई एम फ्रॉम झांसी। कितना है यहाँ से 6 to 8 hours होगा हार्डली, बहुत ज्यादा दूर नहीं है। तो ओवरनाइट भी नहीं बोल सकती हूँ मैं, उससे भी कम टाइम लगता है वहाँ आने जाने के लिए, बहुत ज्यादा दूर नहीं है। तो वो वाला लगता है कि वो कल से कि तुम ही आ जाओ या मैं आ जाती हूँ और किसी को भेज देती हूँ। यार बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है हर किसी को अपने घर की, तो थोड़े मोड़े में मैं फिर बोलती हूँ ठीक है, ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है, हो जाएगा, तो मैं मैनेज कर रही हूँ, वो होता है। तो देन अभी इतना है भी नहीं, अब मैं काफी हद तक पूरा फिट फाट हूँ। बस कभी कभार थोड़ा सा ऐसा लगता है कि हाँ, और एक तो अभी इस टाइम पे क्या है ना, एग्जर्शन पे एग्जर्शन, कुछ ना कुछ चलते ही जा रहा है। ये स्टार्ट हुआ था मेरा कब से, करवा चौथ के पहले से स्टार्ट हुआ था। उसी में दिवाली, मतलब इसी में दिवाली निकली है मेरी, ये भड़बड़ भड़बड़ करते हुए सामान भी आया, सामान अरेंज, और अभी भी काफी सारी चीजें ऐसी लगती है अच्छा ये भी बचा है, वो भी बचा है, बट मोस्ट प्रोबेबली सारी चीजें हो गई हैं अरेंज, काफी हद तक सेट हो गया है। एंड हाँ, काफी सारे कमेंट आ रहे हैं मुझे अभी रिसेंटली, एक क्या नाम है इनका, सॉरी सिटू, मैं यहाँ पे नाम नहीं ले रही हूँ क्योंकि मैं गलत ना प्रोनाउंसिएशन करूँ, इसलिए मैंने अभी नहीं लिया। 3-4 नाम मुझे रैंडमली याद आ रहे हैं। तो मुझे काफी सारे ऐसे कमेंट आ रहे थे, आप अपना इंट्रोडक्शन बताइए, आप अपने बारे में बताइए, और आपने फ्लैट कितने का लिया है। ये, और कुछ लोग बोल रहे हैं शो ऑफ कर रही हो, तो यार अगर मुझे शो ऑफ करना है तो मैं ये बताती कि इतने, मैं कोशिश करती, अगर आपका कमेंट आता है तो ही मैं उस चीज का प्राइस मेंशन करके बताती हूँ, अदरवाइज मैं उसे जाने देती हूँ, मैं बिल्कुल भी नहीं बताती हूँ। तो प्लीज आप ऐसा मत बोला करिए कि शो, मैं इसमें घर चेंज किया है, जो है वो बेसिक सी चीज मैं आपको दिखाती हूँ। और रही बात मेरे बारे में, मैं उसको सेपरेट एक बार पूरा इंट्रोडक्शन बनाऊंगी, जल्दी ही करूंगी उसके लिए भी। एंड बस अभी तो यही चल रहा है, थोड़ा सा अच्छा लग रहा है अभी मुझे मॉर्निंग से। तो ये कुछ बातें आती रहती हैं, और मोस्टली ऐसा होता है कि जब मैं वीडियो शूट कर रही होती हूँ काफी चीजें आगे पीछे याद आती हैं, बट उस टाइम पे मैं नहीं बोल पाती हूँ। तो जो आज का वीडियो है वो थोड़ा सा चिट चैट टाइप ऑफ हो गया, क्योंकि मॉर्निंग से बहुत अच्छा था, आफ्टरनून में जब से मैं सो के उठी हूँ उसके बाद कुछ भी ऐसा नहीं है कि मैं क्या करूं क्या ना करूं। तो इसलिए आज मैंने थोड़ी सी बातें कर ली आपसे। बहुत ही जल्दी मैं कोशिश करूंगी आपके सारे क्वेश्चन नोट डाउन करके उनके आंसर दूंगी आपको, वीडियो में ही दे दूंगी, या जैसे भी होगा मैं वैसे ही जल्दी से जल्दी लाने की कोशिश करूंगी इसे। और अभी क्विकली मैं मेरी थोड़ी सी गर्म चाय बची है वो फिनिश करती हूँ। सो यहाँ पे मेरे फ्रिज का अच्छे से जो भी पार्ट्स मैंने वॉश किए थे वो अच्छे से सूख गए हैं। एंड होता ये है कि अगर मैं कॉलिंग से इनको सिर्फ कपड़े से क्लीन कर देती तो इतना क्लीन नहीं होता है, तो एक बार तो डीप क्लीनिंग बनती थी। तो काफी टाइम से मेरी फ्रिज क्लीन भी नहीं हुई थी, इस वजह से बहुत ही अच्छे सारे पार्ट्स अच्छे से क्लीन हो गए। अब मैं क्विकली इन्हें फ्रिज में सारा अरेंज कर देती हूँ, एटलीस्ट फ्रिज ऑन मतलब ऑन करने के लिए हो जाएगा। अभी तक क्या है, फ्रिज यूज नहीं हो रहा है, कोई चीजें भी लाके मैं इसमें स्टोर नहीं कर रही हूँ। वैसे वेदर ठंडा है, कुछ खराब नहीं हो रहा है, बट फ्रिज की रिक्वायरमेंट तो होती है। तो बस अब आज से ही मेरा फ्रिज भी चालू हो जाएगा। यस, तो क्विकली मैं ये सारा अरेंज कर लेती हूँ। कुछ तो उल्टा पुल्टा लगा दिया मैंने यार। आप देख सकते हो बिल्कुल क्लीन एंड अरेंज भी हो गया। और अगर मैं अभी बात करूँ घर के अरेंजमेंट की, तो ये वॉच है जो वॉल पे हैंग करानी है। मेरे पास ड्रिल मशीन नहीं है, उसकी वजह से ये यहाँ पे रखी हुई है। और अभी टाइमिंग हो रहा है 6:30 एंड यहाँ पे मैंने छोटा सा एक क्लास बनाया है। ऐसा ही सेम मैंने वॉशरूम में भी अरेंज करके रखा है। और काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो अभी
प्रॉपर अरेंज नहीं हुई है, तो वो थोड़ा थोड़ा सा काम चलता रहेगा और चलता जा रहा है। पूरा फाइनल टचअप नहीं है। और वो जो कर्टन है, वो डिस्कार्डेड कपड़े हैं, वो भी अभी तक नहीं हटे हैं। यार मुझे पता नहीं, कुछ टाइम से ऐसा हो गया है कि इसमें मुझे अभी ठीक है, अभी ठीक है, अभी ठीक है, आई डोंट नो, कुछ तो इशू है यार। हाँ ना, इट्स बेटर। और मैं यहाँ से दिखाती हूँ इस टाइम बाहर का व्यू। बहुत ही अच्छा 6:30 का टाइम है और बाहर पूरा अंधेरा हो गया है। यहाँ की लाइट ऑफ है और आप देख सकते हो यहाँ से अच्छा खासा अंधेरा है। लेकिन यहाँ का जो नीचे है ना, वो टेंपल है, वो सोसाइटी के अंदर का ही टेंपल है, वहाँ पे मैं जाती हूँ। एंड ये सारा सब कुछ मैं आपको ऑलरेडी अपने होम टूर में शेयर कर चुकी हूँ। तो मुझे यहाँ पे बहुत अच्छा लगता है, नाइट टाइम, डे टाइम, मॉर्निंग में भी उठ के यहाँ पे मैं बीन बैग या चेयर डाल के चाय कॉफ़ी पीती हूँ। काफ़ी फ्रेश फील आता है। अदरवाइज़ अंदर पूरे टाइम थोड़ा सा सफोकेशन होने लग जाता है, हैबिट ही नहीं है। तो ये है कुछ ऐसा व्यू। एंड अभी हो रही है यहाँ पे थोड़ी सी ठंड, तो मैं इसको बंद करके रख रही हूँ। इसको बंद करने के बाद अंदर बिल्कुल भी ठंडा फील नहीं होता है, ठंडा नहीं लगता है। हेलो। एंड अभी टाइमिंग हो रही है 8 बज गए हैं। मैं नीचे थोड़ा सा ऐसी वॉक करने आई हूँ। वॉक करने नहीं आई हूँ, मैं आई थी कुछ लेने। एक्चुअली मैं थोड़ी देर लेट गई और फिर उठ के मैं ऐसी सीधे आ गई कि मैं नीचे से कुछ लेके आती हूँ। और अभी जो वेदर है यहाँ पे थोड़ा सा ठंडा लग रहा था मुझे, बट इस हाथ की वजह से मैं स्वेटर नहीं डाल पा रही थी। तो मैंने जस्ट एक पतली सी स्टॉल है वो डाली हुई है। एंड यहाँ पे अंदर ये जस्ट अभी जो मेरे पीछे गया है, यहाँ का क्लब है। तो यहाँ पे कोई भी फंक्शन हो तो हम अंदर ही अरेंज करा सकते हैं अपनी सोसाइटी के। एंड यहाँ पे जिम भी है, जो कि अभी मैंने बिल्कुल स्टार्ट नहीं किया है। घर में ऑलरेडी मेरी जिमिंग चल रही है, इतने सारे काम हो जाते हैं कि जिम तो अभी नहीं जा रही हूँ। लेकिन हाँ, थोड़ा टाइम में बिल्कुल स्टार्ट कर दूँगी। मैं कहीं जाने की भी ज़रूरत नहीं है, बस नीचे आके नीचे ही जिम है यहाँ पे। एंड स्विमिंग पूल भी है, क्लब भी है। सो काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ हैं। अभी मैंने कुछ भी नहीं ज्वाइन किया है, कहीं भी इन्वॉल्व नहीं हुई हूँ। बस अभी बहुत ही जल्दी थोड़ा सा ये रिकवरी हो जाए, ये जो सांस फूल रही है, वो सब करने के बाद मैं क्विकली सब कुछ ज्वाइन करने वाली हूँ। सब कुछ क्या, मैं ज्वाइन करने वाली हूँ, एटलीस्ट जिम तो ज्वाइन कर ही लूँगी यार। इतना तो करना चाहिए। जो बाहर का खा के गोल चबी चिक बना लिया मैंने। ऑलमोस्ट महीने भर से ऐसा ही हो रहा है। हम बहुत अनाप शनाप खा रहे हैं यार, बहुत ज़्यादा। एक ये भी रीज़न है, हेल्थ इश्यूज़ हो जाते हैं। तो बस नीचे से कुछ लेती हूँ, ऊपर जाती हूँ। तो मुझे हो रही है खांसी, इसलिए मैंने बनाई है अच्छे अदरक वाली चाय। एंड यहाँ पे मैंने 2 ब्रेड साथ में लिए हैं। तो आई थिंक मेरा ये डिनर हो जाएगा। जो टाइमिंग है वो ऑलमोस्ट 9 बजने जा रहे हैं और काफ़ी लेट हूँ मैं, नीचे घूमने के चक्कर में थोड़ा लेट हो गई। सो अभी मैं कर रही हूँ मेरा डिनर। सो अभी जो टाइमिंग हो रही है वो हो रही है 11 बजे की। और मैंने कोशिश की है कि जो भी मेरी चीज़ें हैं एटलीस्ट मैं इस ब्लैंकेट से निकाल के यहाँ पे डाल दूँ, इस मैट्रिक्स से निकाल के। तो अभी मैंने क्या किया है, आप देख सकते हो प्रॉपर अरेंज नहीं हुआ है, पर हाँ स्टिल मुझे चीज़ें थोड़ा समझ में आएंगी कि यहाँ पे मैंने अपने सारे टॉप का कलेक्शन इस तरह से फोल्ड करके रखा है। और अभी नीचे बिछाने के लिए इसके कवर थी, वो लेके नहीं आई हूँ, तो मैंने अभी न्यूज़पेपर ही डाला है, एटलीस्ट अभी लगा दिया है। और इनको पूरा एक दिन मैंने बालकनी में धूप में डाल के रखा था, तो अभी कोई स्मेल नहीं है कपड़ों में। और यहाँ पे ऊपर कुछ बैग्स मैंने डाल के रख दिए हैं, और जो मैं डेली मोस्टली यूज करती रहती हूँ उनको मैंने इस तरह से हैंग करके रखा हुआ है। ये सारे हैंड बैग्स हैं मेरे, ये स्लिंग बैग्स है। तो इस तरह से जितनी भी स्पेस है, और ये बीच बीच में स्ट्रॉल लगा दिए हैं। एंड ये मेरी जीन्स है जो मैं डेली मोस्टली वेयर कर लेती हूँ, वो वाली जीन्सेस हैं। एंड ये नीचे सारे टॉप का कलेक्शन लगाया है, और सबसे नीचे का भी इसी तरह से मैंने कुछ अरेंज किया है, जो भी कपड़े हैं उस तरह से। एंड यहाँ पे बाकी के कपड़े अभी आप देख पा रहे हो, ये वाला बैग मैंने नहीं खोला है, और साड़ियाँ भी यहाँ से हटा दी है क्योंकि मैं बिल्कुल नहीं पहनती हूँ। इस बैग और इस दोनों बैग में अभी मेरे कपड़े हैं जो कि भरे हुए हैं, वो इसमें बिल्कुल स्पेस नहीं हो रही थी, तो मैंने नहीं लगाया है। एंड यहाँ पे अभी मैंने क्या किया है, क्योंकि मेरे पास कोई अभी मेकअप ड्रेसिंग टेबल यहाँ पे नहीं है, तो वो आई थिंक मैं यहाँ पे एक वॉल में अटैच बनवाऊंगी। तो उसके लिए मैंने जो भी मेरे प्रोडक्ट्स थे, अभी आप देख सकते हो यहाँ पे जो बेसिक सी यूज के हैं, फेस मास्क वगैरह, और ये लिप बाम, ये जो डेली डिओड्रेंट, तो ये यहाँ पे मैंने बेसिक सी चीजें कुछ कुछ अरेंज करके रख दी हैं। एंड इसी तरह यहाँ पे नीचे मेरे मेकअप ब्रशेज हैं, कुछ नीचे मेकअप ब्रशेज हैं, कॉम है, डीओ हैं सारे। तो अभी मैंने टेम्परेरी
ऊपर भी सेम यही सब कुछ। तो ये जो साइड वाला एक कबर्ड है उसे मैंने इस तरह से किया है एंड यहाँ पे अभी कपड़े लगा दिए हैं जितने आए हैं। अभी मैं नीचे जब भी लेके आऊंगी उसके बाद इसे प्रॉपर अरेंज करूंगी। तो मे बी मुझे एक और इस तरह का कबर्ड अलग से लेना पड़ेगा और ड्रेसिंग टेबल करवाऊंगी, उसके बाद प्रॉपर अरेंज हो पाएगा। तो इसको मैंने इसलिए अभी खोला ही नहीं है। तो इस तरह से कुछ अरेंजमेंट हो गया है। एटलीस्ट अब मैं कहीं जाऊंगी तो मुझे कपड़े यहाँ पे दिख जाएंगे कि हाँ इसके मैचिंग का ये है, ये मैं पहन सकती हूँ। अभी तक बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रही थी। सो ये था मेरा आज का एक व्लॉग। आई होप आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो एक बड़ा सा लाइक कर दीजिए और अगर आप मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं सो प्लीज काइंडली सब्सक्राइब माय चैनल। मिलती हूँ न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, गुड नाइट, लव यू ऑल। कितना ब्यूटीफुल चांद दिख रहा है यहाँ से, वाओ। इतना क्लियर नहीं है पर बहुत ही ब्यूटीफुल है।